हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आप बहुत अच्छे हो। तो इस वीडियो में करने वाले हैं मेरे छोटे भाई के साथ क्यूब सॉल्व चैलेंज। तो चैलेंज ये है कि क्या मेरे भाई 1 मिनट के अंदर एक क्यूब सॉल्व कर सकता है, जो कि बेसिक लर्नर हो। तो इसके लिए पहले स्क्रैम्बल कर लेते हैं। तो चलो स्क्रैम्बल कर लेते हैं। स्क्रैम्बल हो गया, देख लो, और उसको दे देते हैं और स्टॉप वॉच चालू करते हैं। पहले देख लो अच्छे से, रेडी हो जाना, बोल देना रेडी हो गया। 3, 2, 1 स्टार्ट। बहुत बढ़िया, 43 सेकेंड के अंदर कंप्लीट कर दी मेरे भाई ने। तो चलो फिर से स्क्रैम्बल कर लेते हैं। तो देखो स्क्रैम्बल हो गया। अब उसको इसको दे देते हैं और स्टॉपवॉच रेडी करते हैं। लो, जब रेडी हो जाना तो मेरे को बोल देना, स्टॉपवॉच चालू कर देना। देख लो, 3, 2, 1 स्टार्ट। बहुत बढ़िया, 40 सेकेंड के अंदर ही मेरे भाई ने क्यूब सॉल्व कर लिया। इसके लिए बहुत बढ़िया। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। टाटा, गुड बाय।